लोगों ने आशुरा से मुतल ये घड़ के रखा है बोलने वाले चाहे अपने हों या पराय हों छोटे हों या बड़े हों बोलने के बाद उसके लिए दलील की ज़रूरत पड़ती है दीन हमारे या आपके बाप का नहीं है यह हमारे और आपके रसूल का दीन है अल्लाह का दीन है बोलने वाले की वजह से दीन की हैसियत ना घटेगी ना बढ़ेगी हदीस के हवाले से अगर कोई आदमी बोलता है चाहे छोटा बोले बड़ा बोले इस मुल्क का बोले पड़ोस मुल्क का बोले हम उनकी कदर अजमत एहतराम के साथ उनकी शान में गुस्ताखी किए बगैर ये कहते हैं जो इस तरह के वाकयात बयान करते हैं वो मन घड़त बात है दस मुहर्रम का रोज़ा रखने पर क्या फजीलत और क्या सवाब मिलेगा एक साल के गुनाह माफ़ होंगे बस इसके अलावा कुछ नहीं क्या कर रहे दस मुहर्रम का रोज़ा रख रहे सर्दियों का रोज़ा है ठंडा रोज़ा गुजर रहा है बग़ैर शहरी के भी रख ले सकते हैं एक साल के गुना माफ़ हो गए और क्या देना इससे बड़ा ऑफर क्या चाहिए लोग इतने बड़े बड़े ऑफर लेके आ रहे बाज़ लोग लिख रहे हैं दो आशुरा का रोज़ा रखेगा चालीस साल के गुना माफ़ हो जाएंगे रोजा रखेगा तो पूरे साल रोज़ा रखने का सवाब मिलेगा आशुरा का रोज़ा तमाम नबियों का रोज़ा है आशुरा की रात में इबादत करेगा तो ज़मीन आसमान में जितने लोग हैं उतने लोगों की इबादत के बराबर सवाब मिलेगा इस दिन अगर कोई आदमी चार रकात नमाज पढ़े और पचास कुल के साथ पढ़े तो गुज्त पचास साल के गुना अगले पचास साल के गुना माफ और फिर नूर का एक मेंबर उसके लिए जन्नत में बनाया जाएगा अगर कोई आदमी इस दिन किसी को कुछ पिलाया कुछ खिलाया तो फिर अल्लाह उसे ऐसे लोगों की फहरिस्त में लिख लेगा गोया वो एक लम्हे के लिए भी नाफरमानी नहीं किया इतना पाकिज़ा बन जाएगा पवित्र बन जाएगा आशूरा के दिन किसी गरीब घराने को कुछ खिलाया पिलाया तो पुलसरात पर बिजली की तरह पार हो जाएगा आशूरा के दिन गसल करेगा तो मौत के अलावा कोई बीमारी नहीं आएगी मौत आ सकती है आशूरा को अगर सुरमा लगाया तो फिर आँखों में कोई ख़राबी नहीं होगी आशूरा के दिन अगर किसी यतीम के सर पे हाथ रखा तो दुनिया के तमाम यतीमों के साथ भलाई करने का सवाब मिल जाएगा आशूरा का रोज़ा रखा तो एक हज़ार हज एक हज़ार उम्रे एक हज़ार शहीदों को शहीदों का सवाब और एक हज़ार फरिश्तों का सवाब आशूरा को अगर सदक़ा किया तो दुनिया के पूरे फ़क़ीरों को सदक़ा करने का सवाब मिलेगा तो जितने दूल्हे जहेज़ मांगने वाले सबको एक एक रुपया बांट दो जिसने इस रात में इबादत किया जिसने तमाम मखलूक़ के बराबर सवाब मिलेगा आशूरा के दिन किसी बीमार की आदत किया तो दुनिया के तमाम बीमारों की आदत का सवाब मिलेगा आशूरा के दिन अगर कोई आदमी रोजेदार को इफ्तार कराया पूरी उम्मत को इफ्तार कराने का सवाब मिलेगा आशूरा में किसी भूखे को खाना खिलाया तो सारी उम्मत को खिलाने का सवाब मिलेगा क्या बयान कर रहे इतना सवाब कई को देना आशुरा का रोजा नफिल है फर्ज रोजा नहीं है अरे रमजान के फर्ज रोजों पर इतना सवाब नहीं है जितना सवाब इस पर दिया जा रहा है कहा लिखा हुआ है किसने बयान किया है सब मन घड़त और झूठी बातें हैं और इस ये पर्चा लाने की जरूरत इस वास्ते पेश आई आजकल लोगों का एक नया ट्रेंड चल रहा है सीधे सीधे बोले तो दिमाग में नहीं उतर रहा है इस तरह कुर्सी रख ले के कुछ कागजात रख ले के किताबें रख ले के देखो मैं रेफरेंस लाया हूं बोले तो सब लोग बोल रहे हो देखो ऑथेंटिक बात बोल रहे हो उसके लिए जो इसको मानते हैं तो हम खुद इसकी दलील दलील से पेश कर रहे हैं कि भाई आशुरा का नफिल रोजा रखने पर इतना सवाब का क्या मतलब रहेगा किसकी तरफ मनुबूब कर रहे हो अल्लाह के नबी आसाम की तरफ मनसूब करके बोल रहे हो